हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम वेज सैंडविच रोल बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते बनाना। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए। आठ ब्रेड स्लाइस है, साइड निकाल दिया है मैंने। चीज़ क्यूब, बटर, चाट मसाला, कांदा ये स्लाइस किया हुआ है पतला पतला। एक कांदा, एक टमाटर वो भी पतला पतला स्लाइस कर दिया है। ये देखिए ऐसा पतला पतला स्लाइस किया है। आलू बॉईल, पानी, ये बीट रूट है, इसे भी बहुत पतला पतला काट लिया है मैंने, ऐसा लंबे लंबे में। ये एक छोटा बीट रूट है। सैंडविच चटनी, ये फॉइल पेपर है। ब्रेड स्लाइस लेंगे, ऐसे 4 ब्रेड स्लाइस को यहाँ पानी लगा के, चारों ब्रेड स्लाइस में पानी लगा के यहाँ किनार पे, और ये ब्रेड ऐसे जॉइंट कर डालेंगे। ऊपर से भी पानी लगा देना, हाथों में पानी लेके ऐसा हाथों में लेके ये साइड जॉइंट कर देना। ऐसा पहले नीचे लगाना पानी थोड़ा ज्यादा लगाना ताकि ये ब्रेड आसानी से, और ऊपर से भी पानी लगा के ऐसा जॉइंट कर दीजिए ताकि आसानी से जॉइंट हो जाए ब्रेड हमारा। ये देखिए ऐसा आसानी से ब्रेड जॉइंट हो जाए। अब हम पहले इसमें बटर लगाएंगे। बटर सभी जगह लगा देना। अब हम इसमें चटनी लगाएंगे, सैंडविच चटनी। ये चटनी मैंने पहले वीडियो में बताई है कैसे बनाने का, सैंडविच चटनी। पतला स्लाइस करके आलू रखेंगे। बिल्कुल पतला करना। ये देखिए ऐसा पतला काट के, ये देखिए। अब हम इस पे चाट मसाला डालेंगे थोड़ा सा, और ये कांदा ऐसे खोल के कांदे को इस पे लगा देंगे। फिर टमाटर, थोड़ा सा चाट मसाला डालेंगे फिर से। अब बीट रखेंगे। मोटा मोटा नहीं रखना, पतला पतला ही रखना। नहीं तो रोल करने में तकलीफ देगा। अब इस पे हम चाट मसाला डालेंगे कि चीज डालेंगे। इसे धीरे धीरे फोल्ड करते जाइए, नीचे से पकड़ के, जॉइंट साइड को पकड़ के अच्छी तरह गोल करते जाइए। ये फॉइल पेपर में आराम से हो जाता है। अभी इसे उठा के ऐसा इसे पैक कर लीजिए ऐसा, और ये फॉइल पेपर इस पे रखकर ऐसा
प्रेस कर दीजिए और ये फॉइल पेपर ऐसे पकड़ के इसे खींच लेना है ऐसा टाइट, ताकि हमारा ब्रेड सैंडविच रोल हो जाए अच्छी तरह। ऐसे प्रेस करते जाइए, पीछे पीछे खींचते जाइए रोल को और रोल करते जाइए टाइट एकदम। ये रोल हो गया है, इसे पैक करके ऐसा ही दूसरा बना लेंगे हम। रोल को 20 मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे। 20 मिनट हो गया है, अभी इसके हम कटिंग करेंगे इसके। एक एक इंच छोड़ के काटना। ये देखिए रोल तैयार हो गया। ये फॉइल पेपर निकाल दिया है। आप किसी भी डिप के साथ सर्व कर सकते हैं। ये जो डिप बनाई है मैंने, ये पहले वीडियो में मैंने बताया है, ये गार्लिक मेयो डिप है। हमारा रोल सैंडविच तैयार हो गया।